1 गिलास पानी लूँगा मैं, उसको गर्म करेंगे। जब पानी गर्म हो जाए या हल्का सा उबलना शुरू हो जाए तो उसमें मैं 2 अदद लौंग ऐड करूँगा। सूंठ का एक छोटा सा टुकड़ा घर में मिल जाएगा इजीली, ये 1 टुकड़ा ऐड होगा इसमें। मुलेठी बहुत कॉमनली मिल जाती है किसी भी पंसाली से, ये तकरीबन 2 डंडियाँ 3 इंच के करीब। और आखिरी चीज़ जो मैं इसमें ऐड कर रहा हूँ वो है तुलसी के पत्ते। तुलसी के पत्ते बहुत कॉमनली आपको मिल जाएंगे, ये तकरीबन 3 ग्राम के करीब मैं इसमें ऐड करूँगा। इसको हम जोश देंगे, पकाएंगे, और जब पानी तकरीबन पौना कप रह जाएगा तो इसको छान कर थोड़ा सा शहद ऐड करके इसको पी लेंगे। ये आपके चेस्ट इन्फेक्शन में भी बेहतरी लाएगा, बुखार की कमी का बायस बनेगा और इम्यूनिटी को इंक्रीज़ करेगा।